Hey guys, I am Dimalo. I am going to unbox the RKS wireless Bluetooth headphone. So let's get started. इसका प्राइस तो मैंने खरीदा है 1299 में Amazon.in से। आप इसे नॉर्मल खरीद सकते हैं किसी दुकान से या फिर ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका स्पेसिफिकेशन। पीछे ही लिखा होता है इसका स्पेसिफिकेशन, आप देख सकते हैं इजीली। प्लीज़ गाइस, मेरा जो साउंड क्वालिटी है बुरा हो सकता है, तो सॉरी इसके लिए। पर मैंने अनबॉक्सिंग को जल्दी किया है, इसीलिए साउंड क्वालिटी शायद ख़राब हो गया है। सो प्लीज़ माफ़ कर दीजिए। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या क्या चीज़ दिया गया है इस हेडफोन में। सो अनबॉक्सिंग शुरू हो गया है मेरा। सो गाइस, ये जो है मेन हेडफोन है वो, और इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा एक ऑक्स केबल और एक चार्जिंग का जो केबल है वो। ये 1.5 आवर में बहुत ही जल्द चार्ज हो जाता है, बहुत ही अच्छा है और 8 घंटे तक बैकअप दे सकता है। सो गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और वीडियोस देखने के लिए ऐसे।